क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहां ट्रेन पटरियों पर नहीं बल्कि सड़क पर चलती है। दोस्तों, ट्रेन भी सड़कों पर चलती है, पर इनके लिए सड़कों के अंदर ट्रैक्स बिछे होते हैं। लेकिन इन ट्रेनों को चलाने के लिए कोई रेलवे ट्रैक की जरूरत नहीं पड़ती और तो और इनको चलाने के लिए कोई ड्राइवर भी नहीं होता है। तो आखिर ये कैसे चलती है और इनको किस देश में चलाया जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस तरह की ट्रेनों को ऑटोनोमस ट्रेन बस कहा जाता है। इनको ट्रेन, ट्रैम और बस तीनों का मिक्सर भी कहा जा सकता है। इन ट्रेनों को सड़क पर चलाने के लिए कुछ इस तरह से पेंट से लाइन बनाई जाती है और इन ट्रेनों में ऐसे सेंसर लगे होते हैं जिससे ये इन लाइनों के ऊपर चलती रहती है। वहीं इनको चलाने के लिए ट्रैक्स की जरूरत इसलिए नहीं पड़ती क्योंकि इनमें ट्रेन की तरह लोहे के पहिए नहीं बल्कि बसों की तरह रबड़ के टायर होते हैं। आज के टाइम पर ये ट्रेन बस चाइना के शहरों में दौड़ती हुई नजर